टू दिस चैनल, होप यू गाइस डूइंग गुड। सो जैसे कि संडे, तो इस संडे हम लोग राइड नहीं कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी जो है वो बढ़ गई है। तो आज मैं जाऊँगा, मेरा जो स्क्रैम्बलर है मॉडिफाइड स्क्रैम्बलर, तो उसके लिए एक हैंडल बार लाना है मेरे को, जो ऑफ रोडिंग का आता है, तो बीच में जो कनेक्टिंग रॉड वगैरह रहता है उस टाइप का। क्योंकि ये जो हैंडल बार है वो ये मेरे को राइडिंग पोजीशन में ज़्यादा कंफर्ट नहीं दे पा रही है, तो मैं इसको चेंज करने वाला हूँ अभी। तो इसके लिए मेरे को जाना पड़ेगा भुवनेश्वर, और इस गर्मी में एक्चुअली मैं कार लेके जाने वाला था, पर ड्यू टू सम प्रॉब्लम मैं स्कूटी लेके जा रहा हूँ। तो आई होप कि मैं जो जिस टाइप का हैंडल बार मतलब ढूंढ रहा हूँ वो मेरे को भुवनेश्वर में मिल जाए, क्योंकि ये खोर्धा में जितने भी मॉडिफिकेशन का दुकान है वहाँ पे हैंडल बार अवेलेबल नहीं है। तो मेरे को भुवनेश्वर में ही सोच रहे हैं मिलने वाला है, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे मॉडिफिकेशन की दुकान है, तो कि मेरे को हैंडल बार मिल जाए। और इस गर्मी में एक्चुअली मेरे को टेंशन ज़्यादा हो रहा है कैसे जाऊँ भुवनेश्वर, क्योंकि 25 किलोमीटर और हाईवे में गर्मी तो नेक्स्ट लेवल का होता है। तो चलिए फिर, और क्या कर सकते हैं, तो स्टे ट्यून। हो गई अभी निकल के, क्योंकि ये 2 बजे की गर्मी जो है, और यहाँ टेम्परेचर 40 डिग्री के नीचे तो जाता है नहीं। अभी अराउंड 40-41 डिग्री टेम्परेचर है अभी, और फुल स्लीव शूज़ हेलमेट वगैरह पहन के भी कुछ काम नहीं दे रहा है। ऊपर से ये हाईवे की गर्मी वो अलग से। तो मैं अभी थोड़ा यहीं पे हूँ रोड साइड पे, तो यही पास में एक दुकान है, तो अभी जाके वहाँ पे थोड़ा पानी या ठंडा वगैरह पी के फिर निकलूँगा सुनील भाई के घर। फिर वहाँ पे 10-15 मिनट रेस्ट लूँगा, थोड़ा पानी वानी पीऊँगा, उसके बाद अब हैंडल के लिए निकलेंगे। तो स्टे ट्यून्ड। आके पहुंच गए, और मैं काफ़ी सारे ऑनलाइन साइट सर्च करने के बाद मेरे को जो हैंडल बार चाहिए था वो नहीं मिला। तो जो भी साइट में अवेलेबल था वो थोड़ा बेंड था, तो मेरे को थोड़ा स्ट्रेट वाला पोजीशन वाला हैंडल बार चाहिए था। तो रिप्लेसमेंट के तौर पे मैंने ये यूनिकॉर्न वाला हैंडल बार को लिया है, क्योंकि ये थोड़ा हाइट है और स्ट्रेट भी है थोड़ा। और मैंने मेरा पहला वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा, मैं पल्सर का 3 पीस वाला हैंडल बार यूज़ किया था। उसके बाद थोड़ा चलाने में थोड़ा बेंड पोजीशन में रहना पड़ता है बैठ के, तो इसलिए मैंने उसके बाद ये FZ वाला हैंडल को लिया था। तो ये भी थोड़ा दिक्कत आ रहा है, क्योंकि सिटिंग पोजीशन मेरा पूरा स्ट्रेट है, तो थोड़ा हैंडल बार हाइट होगा तो चलाने में मजा आएगा। तो इसके लिए मैंने ये वाला हैंडल बार लिया, और मेरा जो पहले जो मीटर लगा था वो मैनुअल था, तो इसको चेंज करके ये अवेंजर वाला जो डिजिटल वाला मीटर है वो अभी लगाने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। करो ना भाई, क्यों नहीं कर रहे?
तो मीटर के लिए एक टी क्लैंप चाहिए जो कि मार्केट में अवेलेबल नहीं है, तो मैं 2 एस क्लैंप को बीच से काट के वो टी क्लैंप खुद से बना रहा हूँ। तो ये है वो टी क्लैंप जो कुछ इस तरह से लगेगा, फिर नॉट टाइट होगा। उसके बाद जो भी काम था गैरेज वर्क वो सब खत्म हो चुका है, हैंडल भी प्रॉपरली इंस्टॉल हो चुका है और मीटर भी वो प्रॉपरली काम कर रहा है। तो अभी गाड़ी का जो भी मतलब पहले सीटिंग पोजीशन था वो अभी काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो चुकी है गाइस। तो अभी गाड़ी चलाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है और कुछ इसमें चेंजेस मतलब बाकी है करना। जो भी हैंडलबार मतलब हाइट हैंडलबार लगा रहे हो तो इसमें क्या होता है कि वो गाड़ी ओरिजिनल हैंडलबार के हिसाब से ही बनता है। तो ये जो केबल है ब्रेक केबल ये ओरिजिनल हैंडलबार के हिसाब से ही आता है। तो अगर आप हाइट वाला हैंडलबार लगा रहे हो तो ये वाला केबल आपको थोड़ा लंबा लेना पड़ेगा। अगर CBZ का लगा सकते हो तो बेहतर है। अभी तो फ़िलहाल मेरा तो वही मतलब पिछला वाला है तो मैं इसको ऑपरेट करूँगा। और उसके बाद क्लच का और एक्सीलेटर केबल का भी थोड़ा मसला है, वो गैरेज वाला को आप बोल दीजिएगा, वो आराम से कर देगा, तो और कोई दिक्कत नहीं। तो फाइनली ये अभी गाड़ी रेडी हो चुका है और एक छोटा सा स्टिकरिंग में किया हुआ है बजाज का लोगो देके, तो क्योंकि ये गाड़ी बजाज का है तो उसका लोगो भी ज़रूरी है। तो एनीवेज आज के लिए बस इतना ही। इफ़ यू एंजॉयड द वीडियो देन डोंट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन। नए हो सब्सक्राइब करो, जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है, गाड़ी नहीं सब्सक्राइब बटन है उसको दबाओ और साइड में जो बेल का आइकन है उसको भी दबाओ ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो सी यू गाइस, सी यू इन नेक्स्ट वीडियो, टिल देन बाय बाय, टेक केयर एंड यस टू हेलमेट, बूम।